پاکستان بھر میں کورونا کیسز میں اضافہ، پنجاب میں کورونا وائرس سے مزید 6 متاثر، صوبے میں مریضوں کی مجموعی تعداد 496 ہو گئی، حیدرآباد میں 9 مسلم چینی شہری کورونا سے مبتلا ہو گیا، سندھ میں وائرس کے شکار افراد کی تعداد 441 ہو گئی، پاکستان بھر میں ایکٹیو کیسز 1361 ہیں، خیبر پختونخوا میں 180، بلوچستان میں 133 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں، وفاقی دارالحکومت میں مریضوں کی تعداد 39 ہو گئی، گلگت بلتستان میں متاثرین کی تعداد 107 ہے، سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کا دوسرا ٹیسٹ بھی پازیٹیو آ گیا، ملک بھر میں اموات کی تعداد 11، 26 مریض صحتیاب ہو کر گھر روانہ ہو چکے ہیں۔ کراچی کے شہری حکومتی ہدایات ماننے پر تیار نہیں، سندھ حکومت کی لاک ڈاؤن میں سختی، شہر میں آج سے دکانیں 5 بجے بند ہوں گی، صرف اسپتالوں اور کلینکس کے قریب میڈیکل سٹورز کھلے رکھنے کی اجازت ہوگی، 5 بجے کے بعد شہریوں کی آمد و رفت پر مکمل پابندی ہوگی، عمل درآمد نہ کرنے والوں سے سختی سے نمٹنے کی ہدایت، کراچی کی سبزی منڈی کے اوقات بدل دیے گئے، اب دن 12 سے رات 12 بجے تک سبزی منڈی بند رہے گی۔ ملک بھر میں کورونا سے بچاؤ کے اقدامات، پنجاب میں لاک ڈاؤن میں سختی کا فیصلہ، شہری اپنی خریداری جلد مکمل کر لیں، بلا وجہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، رات 8 بجے کے بعد کوئی دکان نہیں کھلے گی، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی، مردان ڈی پی او آفس میں کنٹرول روم قائم، اہلکاروں کی حفاظت کے لیے خصوصی یونیفارم فراہم، مردان کی یو سی منگا میں مزید کیسز رپورٹ ہونے کے بعد 4 صدہ میں بھی لاک ڈاؤن، داخلی اور خارجی راستوں پر سیکورٹی تعینات، پشاور پولیس کی خواتین اہلکاروں نے دوران قرنطینہ سینٹر اور ایل آر ایچ میں ڈیوٹی دی، خیبر پختونخوا کے 231 اسکول قرنطینہ سینٹر میں تبدیل۔ بینکاک ایئرپورٹ پر پھنسے 175 پاکستانیوں کی وطن واپسی آج ہوگی، چینی ڈاکٹرز پر مشتمل خصوصی ٹیم اسلام آباد پہنچ گئی، 7 طبی سامان، ادویات اور سرجیکل ماسک بھی لے کر آئے ہیں، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، سیکرٹری خارجہ اور چینی سفیر نے استقبال کیا۔ نمٹنے کے لیے صوبائی وزرائے اطلاعات کا ویڈیو لنک سے اجلاس، معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے کہا کہ وفاق اور صوبوں میں کوارڈینیشن ضروری ہے، فوڈ سپلائی اور ٹرانسپورٹ کے چیلنجز درپیش ہیں، فیصلوں کے نچلی سطح تک اثرات جانچنے کا لائحہ عمل بنا رہے ہیں، ملک بھر میں 3 صحافیوں میں بھی کورونا وائرس کی تصدیق کر دی۔ تین جرنلسٹ جو ہیں وہ کرونا سے متاثر ہوئے ہیں، اور انفارچونیٹلی وہ تینوں جو ہیں ان کا تعلق پنجاب سے ہے، 2 لاہور سے ہیں اور 1 جو ہے وہ وزیر آباد سے ہے۔ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت لان میں اجلاس، دہاڑی دار اور مزدور طبقے کے لیے خصوصی پیکج دینے کا فیصلہ ہو گیا، ریلیف پیکج کے لیے ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں کمیٹیاں بنانے کا فیصلہ۔ ایک طرف سندھ حکومت نے لوگوں کے اکٹھا ہونے پر پابندی لگائی ہے، وہیں خود ڈپٹی کمشنر کورنگی نے دفتر کے باہر ہجوم لگا لیا، نہ ماسک، نہ دستانے، نہ ہی کوئی اور حفاظتی اقدامات، راشن لینے کے لیے بچے بڑے عورتیں سبھی پہنچ گئے۔ کرونا وائرس کے باعث قیدیوں کی رہائی پر حکومت کا منفی رد عمل، عدالتی حکم پر سیکرٹری قانون اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش، چیف جسٹس عطر مین اللہ سیکرٹری قانون پر برہم، کہا سیکرٹری صاحب یہ ایک سیریس معاملہ ہے، عدالت پر الزام لگا ہے، سیکرٹری قانون نے کہا اخباری خبر سے کوئی تعلق نہیں۔ سوال کرتا ہوں، آپ تو سوالات پوچھتے رہتے ہیں، میرا آپ سے صرف ایک سوال ہے، میں کافی دنوں سے ٹاک شوز وغیرہ میں دیکھ رہا ہوں کہ گورنمنٹ والے، اپوزیشن والے، حکومت کے سارے بڑے یہ مافیا کی بات کرتے ہیں، تو اگر آپ کو پتہ ہے کہ کس مافیا کی بات کر رہے ہیں، کون ہے وہ لوگ جو گھروں کے اندر ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، تو آپ کو اگر پتہ ہے تو پلیز مجھے بتا دیں، کافی دنوں سے میں مافیا، یہ کون سا ایسا مافیا جو حکومت کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا، اسٹیٹ کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا اور اسٹیٹ کچھ کر نہیں پا رہی، ذرا آپ کو اگر پتہ ہے تو پلیز مجھے بتائیے گا۔ دیکھیے کہ پاکستان میں جتنے طاقتور لوگ ہیں ان کی شوگر مل رہے ہیں، پہلے تو وہیں سے سٹارٹ کرنا چاہیے، شاید فریدی جواب آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا، اور اس صورت حال میں بھی اگر میڈیسن کی شارٹیجز ہو، آٹے کا کرائسس ابھی پہلے بھگتا، تو جواب تو حکومت کے پاس ہوگا، میرے سے آپ سے زیادہ پتا ہوگا، رپورٹ پاکستان میں مل نہیں رہے، مجھے کراچی سے منگانے پڑ رہے ہیں،
मास्क उनकी शॉर्टेजेस होगी जी। अच्छा जी ठीक है। अभी गैर मामूली हालात का फायदा उठाकर डॉलर ऊंची उड़ान उड़ने लगा। कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन अमेरिकी करेंसी इंटरबैंक में 2.87 रुपए ऊपर चली गई, जिसके बाद डॉलर 169 रुपए की बुलंदतरीन सतह को छू गया। रुपए की कदर मुसलसल कम होती देखकर स्टेट बैंक को मुदाखलत करना पड़ी, जिसके बाद डॉलर की कीमत 4 रुपए तक गिर गई। इंटरबैंक में उतार चढ़ाव के दौरान कारोबार के अख्तितम पर डॉलर 3.46 रुपए नीचे आ गया और 165.54 पर बंद हुआ। 4 दिनों में डॉलर 6.87 रुपए महंगा हो चुका है। गुज़िश्ता हफ्ते 158.67 पर बंद हुआ था। जो गुड्स ट्रांसपोर्ट है, जो चीज़ें आप ट्रांसपोर्ट करते हैं, जो सामान की ट्रांसपोर्ट है, जो उसके ऊपर मुकम्मल तौर पे उसको हमने आज़ाद छोड़ दिया, यानी किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शन उस पर नहीं है। जो भी खाने पीने की चीज़ों के साथ जो इंडस्ट्री अटैच्ड है, उसको भी हमने अब फैसला किया कि वो बिल्कुल काम करती रहेंगी। 31 मार्च को जो प्राइम मिनिस्टर की कोरोना रिलीफ टाइगर्स हैं, वो फोर्स हम अनाउंस करने लगे हैं। ये जो हमारी जो फोर्स बनेगी, कोरोना रिलीफ टाइगर्स, इनको हमने डिस्ट्रीब्यूट कर देना सारे पाकिस्तान में, जिधर से मैपिंग कर लेंगे कि किधर किधर से ये लोग ये हमारे नौजवान मेंबर्स बन रहे हैं। इनके ज़रिए फिर अगर हमें 2 हफ्ते के बाद पता चलता है कि एक जगह पर एकदम कोरोना के ज़्यादा केसेज आ रहे हैं, तो हम फिर इन नौजवानों के जरिए उन लोगों के घरों में खाना पहुंचाएंगे। आप ये बताओ कि जो आपके इस एजेंडा आइटम के साथ जुड़ा एक इम्पॉर्टेंट एजेंडा था कि हमने ये जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन के लिए आपका एक मैकेनिज्म तो बन गया, आपका अपना कोई फोकल पर्सन आप क्या समझते हो कि हेल्थ मिनिस्ट्री से किसी को लगाया जाए ताकि NDMA किससे रابطہ करे? देखिए, जब आपने ये किट्स हम चाहते हैं कि जो जर्नलिस्ट किट्स हैं ये हेल्थ से हट के आप तक आएँ ताकि आप मीडिया वर्कर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए खुद इनिशिएटिव लें, हेल्थ वाले हेल्थ का करें, आप अपने बिहाफ पे कोई एक नॉमिनेट कर दो बंदा जो हम NDMA के हवाले कर दें कि जी ये फोकल पर्सन है, अगर अजमल बिजी है या किसी वजह से वो दस्तयाब नहीं तो उसकी जगह ये रेलेवेंट पर्सन जो है वो इसको करे, और उसका कोई एक नंबर ग्रुप में या शेयर कर लो या हमें बाद में दे दीजिएगा ताकि उसको वो आपके साथ रबते में रहे। दूसरी चीज़ जो है ना, ये जो हमने 5 करोड़ का ये फंड बनाया, स्टार्ट किया, इसके ऊपर जो ये सिर्फ और सिर्फ NCC के जो डिसीजन हुआ करेंगे इनको अवेयरनेस कम्पेन के साथ जोड़ के अगले दिन अखबार में ये छपा होगा और वो TVC या चल रहा होगा, तो ये चूँकि ये एक 5 करोड़ तो पीनट होगा ना, तो अगर सूबे उसके साथ पार्टनरशिप में नहीं आएंगे तो ये हम आगे नहीं चला सकेंगे। आपका जो अपना रीजनल पेपर्स हैं जो पश्तों में छपते हैं, या आप समझते हो कि इसमें जाना ज़रूरी है मैसेज या नेशनल में जाना ज़रूरी है, तो वो फिर एक बना लो अपने DGPR है आपका या जो भी वो PIO के साथ मिल के आपका फोकल पर्सन इस पर डिस्कस कर ले ताकि इसका भी कोई एक स्ट्रॉन्ग मैसेज हमारा यूनिफॉर्मिटी का आगे चले। और लास्टली 2 चीज़ें जो PM ने कल अनाउंस की है ना, एक तो टाइगर्स कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स है और दूसरा जो उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए एक अकाउंट खोल के उनको वो मोटिवेट कर रहे हैं कि उस अकाउंट में वो पैसे रखें और उससे वो इंटरेस्ट ले लें। तो इस सूरत हाल में हमारा जो डिपार्टमेंट्स हैं हर सूबे के अंदर, उनको भी बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करना है। तो अगली जो हमारी मीटिंग होगी नेक्स्ट वीक, चूँकि 31 को वो इसको लॉन्च करने जा रहे हैं, तो इस पर आपका जो एक होना चाहिए प्रपोजल या कुछ आपकी तरफ से अपने सूबे के हालात को सामने रखते हुए, वहाँ के कल्चर को सामने रखते हुए कि भाई ये तरीकाकार होगा तो ये निचली सतह पे इस पर अमल होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा, तो इस पे भी थोड़ा सा अगले हफ्ते के लिए
वर्कआउट कर लो, और ताकि हम अगले हफ्ते जब बैठें तो इन दो पॉइंट्स पे भी हमने बात करनी है कि किस सूबे में वो कोरोना टाइगर्स रिलीफ जो है इनिशिएटिव उसके कितने लोग रजिस्टर हुए और कितने उस पीएम के अकाउंट में हम फंड्स को इंश्योर करके, और फिर नीचे सप्लाई जिसके लिए वो किया जा रहा है, तो वो अगला हमारा काम बड़ा मुख्तलिफ हो जाना है आपका और हमारा सबका। क्योंकि जब ये फूड सप्लाई और रिलीफ निचली सतह पे हमने डिलीवर करना शुरू करना है तो फिर उसमें मीडिया की चैलेंज हमारे सामने आने हैं। मीडिया ने फिर हमारा उस वक्त जो है वो हाईलाइट करनी है वीकनेसेस, तो उसके लिए हमें अभी से तैयार होना पड़ेगा कि वो किस तरह हम एक कोऑर्डिनेशन के साथ एक मैकेनिज्म बना लें ताकि उस वक्त हमें वो प्रॉब्लम्स ना आए। तो उस पर भी काइंडली ज़रा देख लेना, मिलें तो ये दोनों पॉइंट्स, और तीसरा ये जो कंपेन वाला है इसको एड्रेस करना है। शाह साहब आप शाह साहब का सुन के फिर एंड में कंक्लूड कर लेते हैं। जी शाह जी, आई एम सॉरी आपको इंतज़ार करना पड़ा था क्योंकि वो आपका ये सर्वर का कोई लिंक जो है वो ख़त्म हो गया था, तो फिर नए सिरे से हमें वो क्रिएट करना पड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम जी। मैडम मिनिस्टर, मैं तो अर्ज करूंगा अगले हफ्ते की बजाय कुछ तीन दिन के बाद इसका रखें, क्योंकि ये बहुत अहम इशू है जो आपने जो भी कहा है हमें, तो हम अपनी तैयारी पूरी कर लेते हैं और कोऑर्डिनेशन भी बना लेते हैं। थोड़ा सा कनेक्ट नहीं हो रहा था तो बहुत सारी बातें नहीं सुनी, वो भी आपसे तफसीलात ले लेंगे। तो मीडिया का बहुत अहम इशू है जिस पर सबको हमने कैटर भी करना है, उनके लिए पीपी किट्स भी देनी है, दीगर चीज़ें जो भी जो इफ्तिमा तकदम के तौर पर, और फिर असल इशू वही मीडिया हाउसेस का है जिनको पेमेंट्स करनी है, लेकिन उनमें इंश्योर करना है कि जो हमारे उनके जो भी उनके यहाँ काम करते हैं वो उनकी सैलरीज भी और दीगर भी उनका ख्याल रखें। तो बहुत इश्यूज हैं। मैं सिर्फ ये अर्ज करूंगा कि एक जो भी सिलसिला हो हम सबका ज्वाइंटली हो और एक ही बात हो, वफाक जो तय करे हम सूबे भी उसी को फॉलो करेंगे। हम अपनी जो भी सिफारिशात हैं वो भी आपको भेज देते हैं रिटर्न भी और वैसे भी, और फिर एक दूसरे से शेयर कर लेंगे ताकि कोई बेहतर सूरत हाल निकाल सके। लेकिन होनी एक ही पॉलिसी चाहिए, उसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा पड़ता है। आपने देखा कि अभी जो ये जुम्मे की नमाज के लिए या दीगर जो बात हुई थी वो सब नहीं की, फेडरल गवर्नमेंट के वफाकी वजीर साहब ने भी की, हम सब सूबों ने भी बात की, लेकिन हर किसी ने अलहदा अलहदा बात की तो उसका वो इम्पैक्ट नहीं आया जो आना चाहिए था। तो मेरी गुजारिश ये होगी कि जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब मीटिंग भी करते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंस, चीफ मिनिस्टर साहिबान से आप भी हैं, दीगर अहम इदारे के सरबराहान भी होते हैं, तो वो एक ही आए हमारी तरफ से एडवाइजरी जिस पर फिर सब लोग अमल करें। तो ये कुछ इश्यूज हैं। दूसरा, आप जाहिर है फेडरल में हैं तो हम ये भी रिक्वेस्ट करेंगे कि जो भी प्रोविंस में जाना है जो बाहर से एड आती है या जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है या जो उनका विजन है उसके तहत वो एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन भी हो हमारे पास भी कि क्या वहां से आ रहा है, जो एनडीएमए है पीडीएमए को क्या दे रहा है। हमें तो कुछ शेयरिंग मिलती है लेकिन ज्यादा बेहतर तरीके से और वो ट्रांसपेरेंट तरीके से हर सूबे को ये चीजें मिले। अजमल साहब वालों का बड़ा अच्छा प्रोग्राम है, हमने भी इस पर बहुत पहले से काम शुरू कर लिया था और मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में सीएम साहब ने फंड्स भी भिजवा दिए हैं ताकि हम लोगों की खिदमत कर सकें, क्योंकि अब सबसे बड़ा इशू रिलीफ का आ रहा है। वो भी अगर फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का जॉइंटली एफर्ट होगा तो प्रॉपरली सबको हम दे सकेंगे और सफिशिएंट देंगे। ऐसे जो मुख्तलिफ सिमतों में जाएगा तो वो खामखा बेहतर भी नहीं होगा। तो हमारा यही गुजारिश थी कि जो भी हो एक ही चीज हो फेडरल और प्रोविंसेस की तो उसके बेहतर नताए जाएंगे। तो बिल्कुल आपके साथ रबते में है, मैं ये कुछ बातें नहीं सुन सका, मैं फिर टेलीफोन पे ये सारी तफसीलात ले लूंगा या इन रिटर्न भी आप अगर ये जितनी हमारी कन्वर्सेशन हुई है
इसका कोई आ जाए तो सब फिर उस पर हम लोग जो पॉइंट्स हैं जिस पर अमल करना है तो हम सब लोग मिलकर उस पर अमल करेंगे। दोनों प्रपोजल बहुत अच्छी हैं। एक तो आपने ये जो रिलीफ और एनडीएमए की यूनिफॉर्म डिस्बर्समेंट और एक